दोस्तों, आप जिस बैठी को इस वीडियो में देख रहे हैं, इसे हसुआ भी कहा जाता है और इसे बनाने की पूरी प्रक्रिया हम आपको इस वीडियो में दिखाने वाले हैं। तो वीडियो के अंत तक बने रहें ताकि आप देख सकें कि इस बैठी को कैसे बनाया जाता है।
तो की रिपोर्टिंग करके देखे छन ना होय छन जने त एकदम लगे बेकार के करो फन ना लगावो तो अपने बने रही अपना दिल बोले नहीं देगा। दोस्तों, अगर आपने इस वीडियो को यहाँ तक देखा है तो इसका मतलब है कि आपको यह वीडियो पसंद ज़रूर आया है। तो दोस्तों, आप ऐसे ही और भी वीडियोज़ देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आप ऐसे ही और नए वीडियोज़ देख पाएँ। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में एक नई टॉपिक के साथ।